ये जो टार्च है अपने वहाँ के तो है नहीं, लेकिन फिर भी इसको रिपेयर करेंगे। तो देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। जो स्विच के ऊपर का लॉक होता है, यानी जिसको पुश किया जाता है, वो इसमें से टूटा हुआ है। तो यहाँ से इसको खोल के इजीली चेंज कर देंगे, जो कि 10 से 5 रुपये से भी कम में खर्च में इसको सही करेंगे। और काफ़ी कॉस्टली टॉर्च होता है और काफ़ी इसका लॉन्ग लाइफ भी होता है और लॉन्ग रेंज भी होता है इसका लाइट का, क्योंकि ये विदेशी टार्च ज़्यादातर यही बोला जाता है इसको। तो देखेंगे फाइनली अपना लग चुका है और ये है चेक किया गया है, देखेंगे बिल्कुल सही वर्क कर रहा है। तो जय हिंद साथियों, फॉलो करें।